रैपिडो आप ही ने बुक किया भैया? जी भैया जी। भैया ओटीपी बताइए। लिखिए भैया जी 90। अरे वहाँ कहाँ पहुँच गए भैया? ओटीपी बताइए। अरे लिखिए 80। 80। अरे यहाँ वहाँ कहाँ भटक रहे हो भैया? ओटीपी बताइए यार। लास्ट अंक बताओ भैया। 14। 14। आओ बैठो। अरे महाराज यहाँ कहाँ? नीचे बाइक पे आइए। अरे यार नीचे कहाँ बैठ गए? नीचे मतलब सीट पे बैठो। पहली बार रैपिडो बुक करे हो क्या? अरे महाराज यहाँ कहाँ आ गए? तुम तो ऐसे चिपक गए जैसे सेटिंग हो हमारी। पीछे बैठो महाराज, पीछे। साला तुम्हें रैपिडो बुक करना किसने सिखा दिया? इतनी देर में तो 4 कस्टमर निपटा देते हम। ढंग से बैठ लो प्रभु, ढंग से। बैठ रहा हूँ भैया अभी।